हेलो दोस्तों। तो आज हम आप लोगों को बताने जा रहे हैं स्वासाहारी वटी गोल्ड। तो आइए देखते हैं स्वासाहारी वटी गोल्ड आपके लिए क्या क्या फ़ायदा लेके आ सकता है। तो उस फ़ायदे के बारे में हम आपको बताना चाहेंगे। तो स्वासाहारी वटी गोल्ड सर्दी जुकाम खांसी कुछ भी होता है, बच्चों को हो या बड़ों को हो। तो बच्चों को आप क्या करिए, एक एक गोली सुबह खाली पेट शहद के साथ देना है और बड़ों को दो दो लेना है। तो मैं उसके बारे में बताती हूँ आपको कि कैसे कैसे लेना है, अभी मैं आपको बताती हूँ। ओके, चलते हैं फिर। तो ये है हमारा स्वासाहारी वटी गोल्ड। ये स्वासाहारी वटी गोल्ड है जिससे कि आप समझ सकते हैं कि स्वासाहारी वटी गोल्ड, ये आपको दिख रहा है ना। तो ये है स्वासाहारी वटी गोल्ड। इसके बारे में मैं आपको अभी बताती हूँ। तो आप समझ लीजिए कि इसके इतने फ़ायदे हैं इस गोली के खाने के। सर्दी जुकाम बुखार बच्चों को हो जाता है, सीजनली होता है। अगर ज़्यादा गर्मी हुई तो भी बच्चों को कोल्ड का या खांसी जुकाम हो जाता है। तो आप इसे जो है ले आइए, पतंजलि की दुकान पे आपको मिल जाएगा। तो ये है, ये मैंने अभी अपने बच्चों को भी दिया था, कोल्ड हुआ था थोड़ा। तो और बाकी मैं अभी देती हूँ जब भी होता है। तो इसमें इतने 2 गोली होते हैं, 2 पैकेट होते हैं। तो आप ये समझ लीजिए कि इसमें कितने होते हैं, 1 2 3 4 5 20 होते हैं। तो आप ये समझ लीजिए कि इसमें आपको इसका आपका रेट पड़ेगा 400। तो आपका ये बहुत दिन आराम से चलेगा। जैसे आपको जुकाम बुखार लगता है, गले में खराश लगती है, तो आप अपने बच्चों को एक गोली इसमें से निकालिए और एक चम्मच में थोड़ा सा शहद लीजिए और उस शहद में इसे मिला के अच्छे से और उस बच्चे को खिला के, पानी भी मत दीजिए कुछ भी, क्योंकि वो शहद ही मीठा है, बच्चे भी आराम से खा लेते हैं और हम लोग भी आराम से ही खा लेते हैं। तो सब लोग इसे खा सकते हैं, बच्चे भी खाएंगे और बड़े भी खाएंगे। बड़े को हो जाता है तो आप 2 2 गोली जो है ले सकते हैं। बहुत ज़्यादा है कोल्ड कफ तो आप सुबह शाम दोनों टाइम बड़े 2 2 गोली ले सकते हैं। कोई भी नुकसान नहीं है, क्योंकि मैं यूज करती हूँ, अपने बच्चों को भी देती हूँ। आपको पता ही मेरे भी 2 बच्चे हैं, उनको भी देती हूँ और मैं जिसको भी बताती हूँ उसे भी वो फ़ायदा करता है। तो इसलिए मैं स्वासाहारी वटी गोल्ड के बारे में बता रही हूँ। आप इस दवाई में, ये अंग्रेजी दवाई आयुर्वेद और अपने औषध के बारे में आप जानिए और इन औषधों के बारे में आपके जान के अपने बच्चों की एक गोली से अपने बच्चों की ज़िंदगी बचाइए। क्योंकि आपको अंग्रेजी दवा खिलाने में कोई भी फ़ायदा नहीं है। अंग्रेजी दवा आप ना खिलाइए और आयुर्वेद को ही दीजिए। घर में तो आप ऐसे भी देते हैं, जो है अगर हो जाता है कभी कब कोल्ड होता है तो आप अपने बच्चों को कुछ भी देते रहते हैं। मैं भी अपना थोड़ा थोड़ा कहीं से मुझे मिलता है कि इस बारे में क्या फ़ायदा होता है क्या होता है, तो मैं उसे लिखती हूँ और वही सब आपको देख के मैं बता रही हूँ। पुरानी भी खांसी है या कैसी भी खांसी हो तो आप अगर इसे आजमाएंगे, आपको मैं बता रही हूँ गारंटी के साथ मेरा है ये स्वासाहारी वटी गोल्ड, मुझे बहुत गारंटी के साथ मैं दे रही हूँ। किसी भी बच्चे को आप, वो अगर 2 साल के ऊपर है तो इस बच्चे को आप एक गोली शहद में करके आधा एक बार चटा दीजिए, आधा खुद भी चाट जाइए, कुछ दिक्कत नहीं होगी वैसे उस बच्चे को। और 5 साल के बच्चे को एक गोली पूरा दे दीजिए, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। आप इस स्वासाहारी वटी गोल्ड को ज़रूर दीजिए अपने बच्चों को। जितना भी कफ अंदर रहेगा वो अपने से बाहर निकल जाएगा, आपको कोई अंग्रेजी दवा देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों, आप अपने बच्चों को स्वस्थ रखिए और अच्छे से उनको पौष्टिक आहार दीजिए, खिलाइए पिलाइए, सब कुछ करिए। लेकिन एक जुकाम की वजह से आप इतने एंटीबायोटिक देना पड़ता है हमारे बच्चों को कि हम लोग क्या करें, वही सहारा होता है। फिर हम लोग अंग्रेजी दवा में जाते हैं, वही लेते हैं और अपने बच्चों को वही देते हैं एंटीबायोटिक। तो आप कुछ भी ना दे के इन बच्चों को ये स्वासाहारी वटी गोल्ड दीजिए। आप कुछ, आपको मैं गारंटी के साथ बोलती हूँ कि आपके बच्चे एकदम मतलब शाम तक ही उनको 50% फ़ायदा हो जाएगा। अगले दिन आप के बच्चे को फ़ायदा होगा। आप ऐसा करिए, 3 दिन एक एक गोली बच्चों को दीजिए और अगर आपको खुद है तो 2 2 गोली आप खा लीजिए। आप देखेंगे आपको कितना रिलैक्स मिलता है, कितना फ़ायदा मिलता है। तो दोस्तों, आप इस स्वासाहारी वटी गोल्ड को ज़रूर अपने जुकाम बुखार या खांसी भी हो, कुछ भी किसी भी तरह का हो, तो आप लोग अपने
इसमें शामिल कर लीजिए अपने जुकाम में, और इसे ज़रूर खा लीजिए, कहीं भी कोई शिकायत नहीं आएगी। आपको मैं बताती हूँ, आप मेरे विश्वास को ज़रूर, मेरी बात को ज़रूर मानिएगा। तो टेक केयर दोस्तों, फिर मिलते हैं आपको अगले नुस्खे के साथ। ओके, बाय बाय।